जाड़े के मौसम में होने वाले सर्दी और खांसी के लिए एक अचूक दवा है होम्यो कफ सिरप। इस दवा का मूल्य मात्र 16 रुपए है, लेकिन यह एक ऐसी दवा है जो सर्दी और खांसी को जड़ से समाप्त करती है। यदि बच्चे को यह समस्या हो गई हो जिसकी उम्र 2 साल के अंदर है, तो इसे 2-2 बूंद करके हर 4-4 घंटे पर दें। और बड़े लोगों को यदि यह समस्या हो गई हो तो आप इसका 10-10 बूंद करके हर 2-2 घंटे पर लें। आपकी सर्दी और खांसी की समस्या जड़ से ठीक हो जाएगी।